नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल टेक्निकल द बिनू में। और आज दोस्तों हम रिव्यू करेंगे, अनबॉक्स करेंगे, साउंड क्वालिटी टेस्ट करेंगे बोट के ग्रेनेड स्पीकर का। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को लंबी न करते हुए जल्दी से आपको बताते हैं इसकी सारी डिटेल। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों ये है हमारा बोट का जो स्पीकर है उसका रिटेल बॉक्स। यहाँ पे कुछ डिटेल मेंशन की गई है, जैसे 5 वोट मोनो स्पीकर, वाटर एंड सोक रेजिस्टेंट और रग डिजाइन। पीछे कुछ डिटेल मेंशन की गई है जो कि मैं आपको वीडियो में बताता हूँ। तो वीडियो को ज़्यादा लंबी ना करते हुए जल्दी से इस पैकेज को अनबॉक्स करते हैं और दिखाते हैं आपको मेन स्पीकर। तो चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं। दोस्तों बॉक्स को हम ओपन कर लेते हैं। बॉक्स को ओपन करते ही हमें मिलता है बोट का ये स्पीकर, जिसको एक बार हम साइड में रख देते हैं। और कुछ ये कार्ड्स इसके साथ हमें मिलते हैं, जो कि इसका यूजर मैनुअल है, कैसे इसको यूज करना है इसके बारे में इसमें जानकारी रहेगी। और ये मिलता है आपको वारंटी कार्ड बोट की तरफ से, और उसी के साथ ये एक और कॉपी मिलती है आपको। तो चलिए इसको एक बार साइड में रखते हैं, देखते हैं हमें क्या क्या बॉक्स के अंदर मिलता है। तो दोस्तों ये है एक माइक्रो यूएसबी केबल, जिससे आप स्पीकर को चार्ज करेंगे। और उसी के साथ आपको मिलता है ये 3.5 mm का जो ऑक्स केबल है, आपको मिलती है इसके अंदर। और बॉक्स में और ज़्यादा कुछ नहीं मिलता है हमें। तो चलिए मेन स्पीकर को हम देखते हैं। दोस्तों ये है हमारा बोट का ग्रेनेड स्पीकर। देखिए, देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है ये। और यहाँ पे ये जो नायलॉन का जो इसके ऊपर जाली दिया हुआ है, और ये एक ग्रेनेड टाइप स्पीकर है, जैसे कि इसके नाम से हमें पता चलता है। पिन को यहाँ से निकालिए और आपका जो म्यूजिक है ब्लास्ट हो जाएगा। जस्ट ए जोक। तो दोस्तों अगर बात करता हूँ इसकी क्वालिटी की, तो काफ़ी बेहतरीन लग रही है इसकी बिल्ड क्वालिटी। ऊपर की तरफ आपको ये जो पोर्शन मिलता है ये मेटल का मिलता है, और यहाँ पे आपको जाली मिलती है, जो कि काफ़ी सॉफ्ट जाली है और काफ़ी प्रीमियम ये लग रही है। और उसी के साथ हमें यहाँ पर स्पीकर में बटन मिलते हैं कुछ, ये वॉल्यूम अप करने का, ये डाउन करने का, और ये म्यूजिक को नेक्स्ट करने के लिए। और यहाँ से आप इस बटन से आप स्पीकर को ऑन ऑफ कर सकते हैं। और अगर बात करते हैं स्पीकर के नीचे की पोर्शन की, तो यहाँ पर मेंशन किया गया है ब्रांड नेम बोट, जो कि इसका मॉडल नंबर है यहाँ पे मेंशन किया गया है, स्टोन ग्रेनेड। और जो इसका आउटपुट है वो है 5 वोल्ट, और इनपुट डीसी है 5 वोल्ट 1200 mAh, यानी कि इसके अंदर जो बैटरी है वो 1200 mAh की है। और उसी के साथ हमें इसमें मिलता है IPX6 रेटेड वाटर रेजिस्टेंट, जिससे कि हमारा जो स्पीकर है पानी वगैरह से डैमेज नहीं होगा। माइक्रो यूएसबी, और उसी के साथ हमें मिलता है ऑक्स, और यहाँ पे हम लगा सकते हैं अपना माइक्रो SD कार्ड।
दोस्तों आपको एक सॉन्ग प्ले करके दिखाता हूँ NCS का इसमें, ताकि आपको साउंड क्वालिटी का पता चल सके। तो जल्दी से हम यहाँ से एक सॉन्ग को प्ले कर देते हैं। और ये हमने सॉन्ग प्ले कर दिया। यहाँ से हमने वॉल्यूम फुल कर दिया। अभी स्पीकर का जो वॉल्यूम है वो फुल नहीं है। तो अगर आप स्पीकर का वॉल्यूम अप करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे प्लस के बटन को लॉन्ग प्रेस करना पड़ेगा। और अगर आप वॉल्यूम कम करना चाहते हैं तो माइनस के बटन को आपको लॉन्ग प्रेस करना पड़ेगा। अगर आप इसको एक टाइम पे दबाते हैं, एक बार दबाते हैं तो नेक्स्ट सॉन्ग आ जाएगा। यहाँ से दबाते हैं तो बैक वाला सॉन्ग आ जाएगा। और यहाँ से आप प्ले पे कर सकते हैं। और यहाँ पे पावर ऑन ऑफ बटन है। तो जल्दी से हम स्पीकर का जो साउंड है वो बढ़ा देते हैं और आपको इसकी साउंड क्वालिटी दिखाते हैं कैसी है। Maximum volume. अगर दोस्तों आप इस स्पीकर में हिंदी, पंजाबी, हरियाणवी सॉन्ग वगैरह सुनना चाहते हैं तो मैं इंस्टाग्राम पे इसका एक वीडियो डाल दूंगा जिसमें मैं हिंदी, पंजाबी सॉन्ग प्ले करके इसमें दिखाऊंगा। हरियाणवी सॉन्ग भी मैं उसमें प्ले करके दिखाऊंगा। तो आप वहां से इसका आउटपुट चेक कर सकते हैं हिंदी, पंजाबी और हरियाणवी सॉन्ग में। तो दोस्तों वो वीडियो देखने के लिए आपको इंस्टाग्राम ID पर जाना होगा। मेरी इंस्टाग्राम ID है दी बीनू रोहिला, THEBINU रोहिला। दोस्तों ये जो स्पीकर है मैंने अमेजोन से बाई करा है। जैसे कि मैंने फ्लिपकार्ट पे इसका रेट चेक करा तो वहाँ पे मेरे को कुछ ज़्यादा प्राइस इसका शो कर रहा था। तो मैंने इसका अमेजोन पर देखा, वहाँ पर मेरे को इसका रेट 1399 रुपये यानी कि 1400 रुपये दिखा रहा था। तो मैंने इसको अमेजोन से बाई किया है। तो दोस्तों मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अगर आपको भी ये स्पीकर अच्छा लगे तो दोस्तों ज़रूर इसको बाई कीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।